साउंड ऑफ CH, ओके, साउंड ऑफ CH, पेज नंबर 15। CHERRY, चेरी, चेरी मीन्स एक तरह का फल होता है जो केक के ऊपर भी डेकोरेट किया जाता है। CHANG, चेंज मीन्स बदलाव। CHANC, चांस मीन्स अवसर। CHAC, चेज मीन्स भगाना। CHL के चौक। CHOCOLAT, चॉकलेट, चॉकलेट आपको पता है। CHEE के चिक, चिक मीन्स काल। CHAC, चेस। CHEST, चेस्ट, चेस्ट मीन्स छाती। CHESS, चेस, चेस तो आपको पता है इंडोर गेम है। CHASE, चेज, चेज मीन्स भगाना। CHURCH, चर्च, जैसे मंदिर होता है, मस्जिद होता है, गुरुद्वारा होता है, उसी प्रकार चर्च भी होता है जहाँ लोग प्रे करने जाते हैं। CHEST, CHEE के चिक। CHEE की चिक, चिक मीन्स गाल। REACH, रीच, रीच मीन्स पहुँच में है या फिर कहीं पहुँचना। CHL के चौक, चौक मीन्स जो क्लास में यूज़ होता है लिखने के लिए। DITCH, डिच, डिच मीन्स होता है खाई, ओके। BENCH, बेंच, जो क्लास में यूज़ होता है। डेस्क मीन्स जिस पे लिखते हैं, बेंच मीन्स जिस पर बैठते हैं।